اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کے واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر شامل ہے بحریہ ٹاؤن کی کہانی۔ ملک ریاض ایک غریب آدمی سے امیر آدمی کیسے بن گیا، کہاں پر انہیں جرمانہ ہوا، کہاں پر منی لانڈرنگ کی، اور کتنے پیسے پاکستان کے اکاؤنٹ کے اندر آئیں گے، اور پھر الیکشن کمیشن کی بات کریں گے جسے مبینہ طور کے اوپر حکومت پاکستان نے خود غیر مؤثر کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ کراچی سے ملنے والی انسانی باقیات کی بات کریں گے، یہ کس دور کی ہیں اور کس نے انہیں یہاں پر دبایا۔ جرم کی کہانیاں پروگرام کے اندر کچھ اور بھی شامل کریں گے۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ ہمارے ساتھ حیدر زمان موجود ہیں، ماہر قانون ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ ناظرین، بات کرتے ہیں پاکستان کے ایک امیر ترین شخص کی۔ یہ کہانی ہے پاکستان کے ایک امیر ترین شخص کی۔ اس شخص کی مہربانیوں اور صلہ رحمی کی مثالیں زبان زد عام ہیں۔ اس شخص کا نام پاکستان بھر کے اندر مستحق افراد کو کھانا کھلانے اور دسترخوان چلانے کے حوالے سے مشہور ہے، تو مشکل میں گھرے پاکستانیوں کی مدد کرنے کے لیے بھی معروف ہے۔ جی ہاں، میں ملک ریاض کی بات کر رہا ہوں۔ یہ شخص ایک معمولی آدمی سے امیر ترین شخصیت کیسے بن گیا، کیسے اس شخص نے اتنی بڑی بڑی جائیدادیں بنا لی، یہ کم از کم پاکستانیوں سے تو ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ یہ صاحب خود کئی مرتبہ تسلیم کر چکے ہیں کہ ایک وقت ان پر ایسا بھی تھا کہ ان کے پاس اپنی بیمار اہلیہ کے علاج کے لیے رقم تک نہیں تھی۔ پھر وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے کاروبار کا آغاز کیا، کس طرح انہوں نے فائلوں کو پہیے لگوائے اور ایک غریب اور بے کس آدمی سے پاکستان کا معروف، دولت مند، طاقتور ترین شخص کیسے بن گئے۔ اب ایک اور داستان آئی ہے جس میں یہ ثابت ہوا کہ یہ مہربانیاں ایک دکھاوا تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ آج ان کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ ان غریب اور بے کس پاکستانیوں کا ہے، جو ان سے فراڈ اور دھوکہ دہی سے بٹوری گئی جائیدادیں ہیں۔ ان الزامات کی تصدیق برطانیہ کی کرائم ایجنسی نے کی۔ اس ایجنسی کے مطابق پاکستان کی اہم کاروباری شخصیت ملک ریاض اور ان کے خاندان سے 19 کروڑ پاؤنڈ، یہ رقم اربوں روپے میں بنتی ہے، 19 کروڑ پاؤنڈ کی یہ رقم اثاثوں کی فراہمی کے عوض تصفیہ کی تصدیق کر دی ہے۔ اسی ماہ دسمبر کو جاری کیے گئے بیان کے مطابق یہ تصفیہ نیشنل کرائم ایجنسی کی ملک ریاض کے خلاف تحقیقات کے نتیجے میں عمل میں آیا، اور یہ رقم اور اثاثے ریاست پاکستان کو لوٹا دیے جائیں گے۔ بیان کے مطابق تصفیہ کے تحت ملک ریاض اور ان کا خاندان جو 19 کروڑ پاؤنڈ کی رقم اور اثاثے دے گا وہ پاکستان کو واپس مل جائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق اس رقم میں منجمد کیے جانے والے بینک اکاؤنٹس میں موجود رقم کے علاوہ مرکزی لندن کے متمول علاقے میں واقع ون ہائیڈ پارک پلس نامی عمارت کا ایک اپارٹمنٹ بھی شامل ہے، جس کی اکیلے کی مالیت 5 کروڑ پاؤنڈ کے لگ بھگ ہے۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگست 2019 میں اس تحقیقات کے سلسلے میں 8 بینک اکاؤنٹس فریز کر دیے گئے تھے، منجمد کر دیے گئے تھے، جن میں 12 کروڑ پاؤنڈ کی رقم موجود تھی۔ یہ برطانوی کرمنل فائنانس ایکٹ 2017 میں اے ایف او کے متعارف کروائے جانے کے بعد اب تک کسی بھی اکاؤنٹ میں منجمد ہونے والی سب سے بڑی رقم ہے۔ اس سے قبل اس تحقیقات کے سلسلے میں دسمبر 2018 میں بھی 2 کروڑ پاؤنڈ کی رقم فریز کی گئی تھی۔ مجسٹریٹ کے احکامات کے بعد نیشنل کرائم ایجنسی نے ان فنڈز کے حوالے سے مزید تحقیقات کی ہیں۔ اس سلسلے میں ملک ریاض کی جانب سے اپنا موقف بھی دیا گیا۔ انہوں نے ایک ٹویٹر پیغام کے اندر کہا ہے کہ کچھ عادی ناقدین سی اے کی رپورٹ کو تروڑ مروڑ کر پیش کر رہے ہیں، ان کی کردار کشی کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ میں نے سپریم کورٹ کو کراچی بحریہ مقدمے میں 19 کروڑ پاؤنڈ کے مساوی رقم دینے کے لیے برطانیہ میں قانونی طور پر حاصل کی گئی ظاہر شدہ جائیداد کو فروخت کیا۔ خیال رہے کہ برطانوی ادارے کے اعلامیے میں تصفیہ میں 5 کروڑ پاؤنڈ مالیت کا اپارٹمنٹ دینے کی بات کی گئی ہے، جبکہ ملک ریاض کا کہنا یہ ہے کہ انہوں نے یہ جائیداد فروخت کی ہے تاکہ اس رقم سے سپریم کورٹ کو رقم کی ادائیگی کا وعدہ پورا کیا جا سکے۔ ملک ریاض کا شمار پاکستان کے امیر ترین افراد میں کیا جاتا ہے، اور وہ بحریہ گروپ آف کمپنیز کے بانی ہے، جس تعمیرات کے شعبے میں پاکستان کا سب سے بڑا نجی تعمیراتی ادارہ تصور کیا جاتا ہے۔ ملک ریاض صاحب کہتے ہیں کہ کچھ عادی ناقدین ان پر تنقید کر رہے ہیں۔ ملک صاحب، اگر تنقید آپ کے اوپر غلط کی جا رہی ہے تو آپ اپنا ایک جینوئن کیٹاگوریکل فیکٹ اینڈ فگر کے ساتھ ایک بیان دے دیں تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے اور عادی ناقدین کے منہ بھی بند کیے جا سکیں۔ ہمارے ساتھ
موجود ہیں حیدر زمان ان سے جان لیتے ہیں کہ یہ رقم پاکستان آنے میں کتنی دیر لگے گی، کتنی دیر میں یہ رقم پاکستان کے خزانے میں ٹرانسفر ہوگی۔ حیدر زمان صاحب کیا کہتے ہیں آپ، کب تک یہ رقم پاکستانیوں کے خزانے میں ٹرانسفر ہوگی اور اس کے ثمرات عوام تک کب تک پہنچیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جو ایک عادی مجرم ملک ریاض، جو کہ ایک اپنا چھوٹے ادنا سے کلرک سے ایک اپنا ٹھیکے دار اور کلیاں کرنے والا، اس کا جو بیک گراؤنڈ میں نے پڑھا ہوا ہے، تو وہاں سے یہ ترقی کرتے ہوئے یہاں تک پہنچا۔ اس سفر میں اس نے کتنے مظلوموں کا خون کیا اور اس مقام تک پہنچ کے یہ لندن میں اب جو اس کی پراپرٹیز اور یہ معاملات سارے سامنے آئے ہیں، اور اس کے بعد وہاں پہ ان کے جو بیانات کہ جی میں سلنڈر کرتا ہوں اور میرے اپنا یہ جو اتنی بڑی کثیر رقم جو انہوں نے بتائی ہے، تو وہ پاکستان ٹرانسفر ہونے میں ڈیفینیٹلی ایک پروسیجر ہے اور اس پروسیجر کے تحت یہ رقم ٹرانسفر ہوگی۔ اس میں تھوڑا ٹائم تو لگے گا، لیکن اس قسم کے جو یہاں پہ شرپسند عناصر ہیں، ہمارے عمرہ، ہمارے ممالک کے سربراہان ایجنسیاں اگر اس قسم کے لوگوں کو گرفتار کریں، ان کے خلاف کارروائیاں کی جائیں، ہمارا میڈیا ان کو ہائی لائٹ کرے، تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے اب پاکستان جیسے ملک کے لیے، جو کہ پہلے ہی بہت زیادہ خسارے میں۔ حیدر زمان صاحب، سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جرمانے کی رقم ادا کر دینے کے بعد یہ جرم ختم ہو جائے گا؟ کہ سزا انہیں دی ہے برطانیہ کی کورٹ نے، برطانیہ کے ساتھ ان کا جو تصفیہ ہوا، اسے سیٹلمنٹ کہیں گے، اسے جرمانہ کہیں، اسے سزا کہیں، واٹ ایور، لیکن یہ رقم تو گئی پاکستان سے۔ پاکستان کے اندر کیا ان کے خلاف کوئی فوجداری کاروائی کی جا سکتی ہے؟ کیا قانون کو اس حوالے سے کوئی کام کرنا چاہیے، یا برطانیہ سے ہونے والا تصفیہ، سزا، واٹ ایور دیٹ از، کافی ہے؟ اس پہ ایز پر لا جو ہے وہ تو یہ ہے کہ یہاں پہ جو بھی قانونی کاروائی، قانون اس ٹائم اپنا متحرک ہوتا ہے جس ٹائم کوئی کمپلینٹ کسی کے خلاف فائل کرتا ہے، مطلب ایک دس از کرائم اگینسٹ دی سٹیٹ، یہ ریاست کے خلاف جرم ہوا ہے، ریاست کے خلاف ہے، لیکن کوئی نہ کوئی کمپلینٹ، کوئی نہ کوئی ادارہ وہاں پہ یہ اپنا سامنے آئے گا، تو اس کے بعد ادارہ متحرک ہو کے اس کے مطابق جو جو اس پہ دفعات لگتی ہیں، جو جو معاملات ہوتے ہیں، جو اس نے جس طریقے سے منی لانڈرنگ کر کے اور یہاں کا پیسہ سارا وہاں پہ بھیج کے وہاں پہ پراپرٹیاں بنائیں، وہاں کے قانون کے مطابق سیٹلمنٹ کے تحت انہوں نے تو یہ رقم جو ہے یہاں پہ بھیج دینی ہے، تو وہاں پہ چونکہ سیٹلمنٹ ہو گئی تو وہاں پہ اس کو سزا کوئی نہیں دی جائے گی، اور یہاں پہ تقریباً پاکستان میں جو پلی بارگین کا قانون ہے اس سے کچھ ملتا جلتا ملتا سیم تقریباً سیم ہی ہے۔ جب بارگیننگ آپ کی ہو گئی تو آپ سلنڈر کر دیتے ہیں اور آپ ایک جرمانہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ جی یہ میں پے کرنے کو تیار ہوں، تو وہ بھی سزا کے زمرے میں ہی آتا ہے، تو وہاں پہ اس کو سزا نہیں ہوگی۔ یہاں پہ جو ہے نا، اس کے خلاف اگر کوئی کارروائی شروع کر دی گئی اور پوچھ گچھ کر کے کوئی بھی مطلب ایف آئی آر کی شکل میں اس کو درج کر کے، تو جو جو دفعات اس پہ منی لانڈرنگ کی اور دیگر جو آئیں گی، تو اس کے تحت اس کو اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اور چونکہ جو حیدر زمان صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ منی لانڈرنگ کے حوالے سے کوئی کمپلیننٹ کا سامنے آنا بہت زیادہ ضروری ہے، جو سیاسی افراد کے خلاف منی لانڈرنگ کے کیسز بن رہے ہیں اس کے اندر کوئی کمپلیننٹ نہیں ہے، ریاست خود اس کے اندر مدعی بنی ہوئی ہے، تو ریاست یہاں پر کیوں نہیں مدعی بنے گی؟ ریاست کیوں نہیں یہ دیکھے گی کہ پاکستانیوں کا پیسہ لوٹا گیا ہے، کس طرح لوگوں کو سبز باغ دکھائے گئے ہیں، ایک پلاٹ کو 10-10 جگہ کے اوپر بیچا گیا ہے، یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی تو نہیں ہے؟ کس طرح پیسہ غیر قانونی طور کے اوپر کمایا گیا، کس طرح بیرون ملک بھیجا گیا، منی لانڈرنگ کے حوالے سے پاکستان میں قوانین سخت ہو چکے ہیں، قوانین بنے تو بہت پہلے سے ہیں لیکن اب سخت ہو چکے ہیں، ان کے اوپر عمل درآمد کی بات کی جاتی ہے، نیب اپنے آپ کو ایکٹیویٹڈ شو کرتا ہے، تو نیب کہاں پر سویا ہوا ہے؟ نیب کب اس حوالے سے کوئی نوٹس لے گا؟ قانون میں کوئی گنجائش موجود ہے؟ ڈیفینیٹلی اس پہ اپنا اگر وہ لینا چاہے تو لے سکتا ہے، اس پروگرام کے بعد میں بھی کہ ان کو بھی پتہ چل جائے کہ بھئی اس ایشو کو اجاگر کیا جا رہا ہے، تو اس کے بعد وہ متحرک ہوگا۔ باقی رہی بات کہ دیگر لوگوں کے خلاف نیب، تو نیب آئی تھنک کہ جو سیاسی معاملات تھے، سیاسی لوگ تھے، سیاسی لٹیرے تھے، ان کے اگینسٹ نیب نے مطلب کاروائیاں کی ہیں، اور کچھ سیاسی طور پہ پارٹیز ازم یہاں پہ جو ہے ایک دوسرے کے خلاف،
तो मलक रियाज उस तरह से सियासी बंदा बन के सामने नहीं आया, ये कारोबारी बंदा था, कारोबार के लिहाज से इसने सारे मामलात किए हैं। तो मेरी नज़र में चूंकि ये उस लिहाज से नहीं, सियासी लिहाज से नहीं है, बेशक पीछे से किसी ना किसी की लेकिन पुश्तनाई जुर्म हासिल तो हो, हैदर जवान साहब जुर्म जुर्म अपनी है, जगह जुर्म हमारे है। साथ इस वक्त मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सबक सेक्रेटरी आफ्ताब बाजवा, उनसे भी उनकी महाराना राय ले लेते हैं। आफ्ताब बाजवा साहब, वेलकम टू द शो। जी, थैंक यू। बाजवा साहब, आपके इल्म में होगा बहरिया टाउन के प्रॉपर्टर मलक रियाज को जो है सजा सुनाई गई है, उनके साथ तस्वीर किया गया है, 19 करोड़ पाउंड की रकम पाकिस्तान को मिलने का इम्कान है और ये कहा गया है कि ये रकम पाकिस्तान को मिल जाएगी। एक जुर्म कमिट हुआ, उन्होंने खुद तस्लीम कर लिया। सबसे पहले तो ये बताइए कि इसे हम तस्वीर कहेंगे या सजा कहेंगे? देखिए, जहां तक तो ये मामला आउट ऑफ कोर्ट सेटल हो तो वो जी मामला तो तस्फिया कहेंगे आप। जो मामला कोर्ट के अंदर आए, फिर कोर्ट उस पर प्री बार्गेन जैसे लफ्ज इस्तेमाल होता है, बार्गेन हुई है या प्री बार्गेन हुई है, तो वो एक अलहदा चीज होती है, वो एक अलहदा फिर कन्विक्शन में आ जाती है। लिहाजा इस वक्त आउट ऑफ कोर्ट जो भी सेटल होगा वो एक तस्फिया होता है पार्टीज के दरमियान। अब इसमें क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पार्टी है और उसने इस बात को एग्री किया है कि ये इतने करोड़ हमारे अकाउंट में पाकिस्तान के जो है स्टेट बैंक में जमा करवा दें, तो मैं समझता हूं कि ये इनका मामला वहां पे सेटल हो गया है। लेकिन एक अच्छा, बात ध्यान रखिएगा, दूसरा सवाल बाजवा साहब जो इस हवाले से बनता है, जो पाकिस्तानियों के जहन में एम्बिग्यूटी है वो ये है कि जुर्म कमिट हुआ, पाकिस्तान से रकम गई बरतानिया के अकाउंट्स के अंदर, बरतानिया की एजेंसी ने इनके साथ सेटलमेंट कर ली, तस्फिया आउट ऑफ द कोर्ट हो गया। अब ये जुर्म तो पाकिस्तान के अंदर भी कमिट हुआ है, क्या पाकिस्तान भी इस हवाले से इनके खिलाफ कोई फौजदारी कार्रवाई कर सकता है, नैब हरकत के अंदर आ सकता है? देखिए जहां तक तो नैब का तल्लुक है या किसी भी पाकिस्तानी शहरी का तल्लुक है, लेकिन जब भी कोई नेशनल इंटरेस्ट इसमें इन्वॉल्व होगा, जहां पे कौमी दौलत का मामला आएगा, अब देखना ये है क्या मलिक रियाज साहब ने ये जो है दौलत इस पे टैक्स बचा के या टैक्स बचाने के लिए या वो मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए इन्होंने वायर शिफ्ट की थी या अकॉर्डिंग टू लॉ की थी या इन्होंने जो कवायद और जवाबत हैं पाकिस्तान के अंदर रकूम के मुंतकली के वो पूरे किए थे कि नहीं किए। अगर ऐसी कोई बात आती है कि नहीं इन्होंने कोई, एक दो बातें होती हैं, एक होती है इनलीगैलिटी, एक होती है इररेगुलरिटी। अगर तो इररेगुलरिटी है उसको तो कवर किया जा सकता है, कर हो सकती है, वो तो ठीक हो सकती है, लेकिन अगर इनलीगैलिटी कहीं कमिट की है तो फिर वो जुर्म है। उस जुर्म के भाई तहत अगर साहब, कोई जो शख्स बरतानिया पाकिस्तान की नहीं, हुकूमत के साथ इनका तस्फिया हुआ है, उस तस्फिये के अंदर जो जुर्म लगाया गया है वो मनी लॉन्ड्रिंग है, और जब मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से तस्फिया कर लिया गया तो इसका मतलब है उनके पास कोई वैलिड रीजन मौजूद नहीं है, कोई डॉक्यूमेंट्स मौजूद नहीं है, कोई प्रॉपर चैनल मौजूद नहीं है, ये मनी लॉन्ड्रिंग है। और मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्म पाकिस्तान के अंदर भी एक कभी जुर्म तस्वर किया जाता है? देखिए कोई भी जुर्म कोई भी पाकिस्तानी आउट ऑफ कंट्री करे तो उसका मुकदमा पाकिस्तान के अंदर दर्ज हो सकता है, जाब्ता फौजदारी जो है उसके अंदर ये वाजे तौर पर लिखा गया है। कोई भी पाकिस्तानी मुल्क से बाहर अगर किसी और मुल्क में जाकर कोई जुर्म कमिट करता है तो उसका ट्रायल पाकिस्तान में मुकदमा दर्ज करके हो सकता है, जैसे अल्ताफ हुसैन का ट्रायल पाकिस्तान के कत्ल लंदन में हुआ है, उसका ट्रायल यहाँ पे हो रहा है। अब अगर मलिक साहब ने कोई मनी लॉन्ड्रिंग की है, अगर उन्होंने कोई फ्रॉड या इलीगल जो किया है काम कोई भी, तो उसके मुतलक पाकिस्तान के अंदर नैब एक्शन ले सकती है, उसका मुकदमा दर्ज कर सकती है। लेकिन ये बात फिर कोर्ट के अंदर जाके या ड्यूरिंग इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन में आएगी, क्या ये प्री बार्गेन थी या विद कंसेंट है या विदाउट कंसेंट है, ये देखना पड़ेगा। सारी बातें बाद में इंक्वायरी और उसमें आएंगी। जब तक ये सारे मामला क्लियर नहीं हो जाते, अभी तक क्योंकि मलिक रियाज की अगर कल की जो उनके एक्सप्लेनेशन देखी जाए तो टीवी में कुछ और आ रही है, हुकूमत का मौकफ कुछ और आ रहा है, हमारे मुख्तलिफ टीवी चैनल मुख्तलिफ खबरें दे रहे हैं, अभी तक कोई क्लियर बात नहीं हो रही। जब तक कोई बात इन राइटिंग सब कुछ नहीं आ जाता हुकूमत की तरफ से और मलिक रियाज साहब की तरफ से, तब तक उस पर जो कमेंट करना है मैं समझता हूं, लेकिन जुर्म जरूर है, उसकी कार्रवाई जरूर होनी चाहिए।
भाई साहब आखिरी सवाल जो मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जो तस्फिया हुआ है वो मनी लॉन्ड्रिंग के तहत हुआ है। आपने कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग अगर की गई है तो वो जुर्म है बरतानिया के कानून के तहत। ये रकम पाकिस्तानियों को वापस की जा रही है, सो ये बात भी साबित हो गई कि ये मनी लॉन्ड्रिंग पाकिस्तान से की गई थी। तो नैब को इस हवाले से एक्शन लेना चाहिए, ये आप कह चुके हैं। अगर नैब एक्शन नहीं लेता तो कोई पाकिस्तानी अपनी हैसियत के अंदर, एक आम पाकिस्तानी की कैपेसिटी के अंदर अदालत से रजू कर सकता है, नैब को दरखास्त दे सकता है, क्या ये ऑप्शंस मौजूद हैं? जी बिल्कुल, सेक्शन 9 है नैब का, उसमें तीन सब सेक्शन हैं जिनके अंदर मुख्य जवाब ये लिखा हुआ है अग्रीव पर्सन। तो जब कौमी दौलत को लूटी जाती है तो पूरे पाकिस्तानी जो है वो अग्रीव हैं। जब मामला नेशनल इंटरेस्ट का आएगा तो पूरी कौम जो है वो अग्रीव है। यहाँ पे कोई शख्स भी उठ के एप्लीकेशन दे सकता है, उस एप्लीकेशन की रोशनी में भी नैब को कार्रवाई करनी होती है और नैब को कार्रवाई करनी होगी। मैं समझता हूँ ये मामला अभी आगे चलेंगे, जब ये सारी तफसीलात आ जाएंगी तो इंशाल्लाह कोई ना कोई, हमारे यहाँ बहुत सारे जयत जो हैं वो वकला हैं जो हमेशा इस तरह के केसेस में बहुत पेश पेश होते हैं और उसमें पिटिशंस भी होती हैं, हाई कोर्ट में भी होती हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी होती हैं। ये आने वाले वक्तों में बहुत कुछ होगा इसमें। बहुत बहुत शुक्रिया आफ्ताब बाजवा, आपने काफ़ी तफसील के साथ हमें आगाह किया। ये एक मामला था जो बरतानिया के अंदर डिग आउट किया है, जिसके अंदर तस्फिया कर लिया गया है, जिसके अंदर आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट करके ये रकूम बरतानवी हुकूमत को दे दी गई है और बरतानवी हुकूमत अपने कानून के मुताबिक ये रकूम रियासत पाकिस्तान को वापस करेगी। इसकी वापसी के अंदर कुछ वक्त लग सकता है, इसकी डिटेल्स जो है वो आइंदा आने वाले दिनों के अंदर सामने आ जाएंगी, लेकिन देखना यह है कि क्या ये एक वाहिद मुल्क है जहाँ के पर मनी लॉन्ड्रिंग की गई है मलक रियाज की जानिब से, या फिर कई ऐसे और ममालिक हैं जहां पर यह मनी लॉन्ड्रिंग की गई है। मलक रियाज का कारोबार सिर्फ पाकिस्तान और बरतानिया के अंदर नहीं है बल्कि टर्की और रूस के अलावा दीगर कई ममालिक ऐसे हैं जहां पर मलक रियाज की कंपनीज काम कर रही हैं, और हुकूमत के साथ साथ नैब को भी यह देखना और सोचना होगा कि वो इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन करे और देखे कि किन किन ममालिक के अंदर गरीब लोगों का लूटा हुआ पैसा भिजवाया गया है और उस पैसे की वापसी के लिए हुकूमत पाकिस्तान को इकदाम करने चाहिए, बजाय इसके कि दाएं बाएं इधर उधर टामक टोंगियां मारते रहें। इस वक्त पाकिस्तान की रियासत को रुकूम की जरूरत है। यह रुकूम पाकिस्तान न सिर्फ अपने कर्जे उतारने के लिए बल्कि आने वाली नस्लों के फ्यूचर के लिए भी इस्तेमाल करने के काबिल हो सकेगा। यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कराची में मिलने वाली इंसानी बाकियात की बात करेंगे। क्या इन लोगों को जिंदा दरगोर कर दिया गया या कत्ल करने के बाद दफनाया गया या फिर ये हस्पताल का फजला है, तमाम इश्यूज के ऊपर तफसील के साथ बात करेंगे। वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, कहानी आपको सुनानी है कराची से मिलने वाली इंसानी बाकियात की। ये इंसानी बाकियात किन की हैं, लेकिन उससे पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बात करेंगे जो 6 दिसंबर के बाद गैर मौसर हो जाएगा। हुकूमत जानते बूझते हुए इस मामले को डिले करती रही और नतीजा ये निकला कि 6 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन गैर मौसर हो जाएगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के अराकीन की तकर्री नहीं की गई। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान किसी किस्म का कोई अफहाम तफहीम, कोई पैचअप नहीं हो सका। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जा चुकी है और हुकूमत के खिलाफ मौकफ अपोजिशन का यह है कि हुकूमत ये चाहती है कि उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के केस की समाअत ना हो सके और इस केस को असरे नौ सुना जाए, क्योंकि ये मामला 5 साल से जेरे समात था। 5 साल जेरे समात रहने के बाद एक मरतबा फिर वो बेंच टूट गया, यानी इलेक्शन कमीशन की तश्कील मुकम्मल नहीं हो सकेगी, जिसकी बिना के ऊपर ये तमाम तर केस मुमकिन तौर के ऊपर शुरू से इब्तदा से जो है वो दोबारा सुना जाएगा। हमारे साथ इस वक्त हमारे रिपोर्टर आसिफ शाह मौजूद हैं, आसिफ शाह से तफसीलात जान लेते हैं। जी आसिफ शाह, क्या बना? सुनने में आ रहा था कि मामला सेटल डाउन हो जाएंगे, लेकिन सियासी पंडित और पशीन गो ये कह रहे थे कि ये मामला उलझेगा और आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी दरखास्त दायर कर दी गई। जी राय साहब, जैसा कि नजर आ रहा था और वही हुआ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो सिर्फ अब 24 घंटे का मेहमान रह गया है। कल के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो गैर फाल हो जाएगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सरदार रजा साहब जो है वो कल रिटायर हो जाएंगे। दो अरकान जो है सिंध और बलोचिस्तान वाले वो पहले ही नहीं है, पंजाब और केपी के सिर्फ रह जाएंगे। और ऐसा दिखाई देता है कि ये दो भी चले जाएंगे तो इलेक्शन कमीशन जो है वो पाया तकमील तक नहीं पहुंचेगा। कल कहा जा रहा था कि बलूचिस्तान के रुकन पर जो है वो इत्तफाक राय हो गया है, राजा परवेज अशरफ कह रहे थे, लेकिन आज ये हुआ, उन्होंने फैसला ये हुआ है कि जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाएंगे तो उसी के साथ ये पंजाब, ये जो
दो हैं सिंध और बलूचिस्तान वाले, इनको भी बना देंगे। तो इलेक्शन कमीशन, आसिफ शाह, ये तो एक दानिस्ता हरकत लग रही है कि इलेक्शन कमीशन की तश्कील मुकम्मल ना हो सके, क्योंकि अगर तीन अराकीन का तकरर हो जाता तो ये बेंच अपनी हैसियत के अंदर मौजूद रहता, उसके बाद आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ऐलान कर देते तो तमाम तर मामलात वैसे ही चलते रहते और मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के खिलाफ खुले हुए हैं और फाइनल स्टेज के ऊपर है, वो वहीं से सुने जाते जहां पर उनका इख्तिताम किया गया था, बजाय इसके कि अब नया इलेक्शन कमिश्नर आएगा और तमाम तर बेंच जो है वो नया कॉन्स्टिट्यूट होगा और फिर ये मामला ए टू जेड सुना जाएगा। आप खुद जानते हैं कि कौन चाहेगा कि फॉरेन फंडिंग केस खुले जो 5 साल नहीं खोलने दिया गया, अदालतों से स्टे लेते रहे, अब वो क्यों चाहेंगे कि इलेक्शन कमीशन मुकम्मल हो और फॉरेन फंडिंग केस भी खुले, पीपल्स पार्टी का भी खुले, मुस्लिम लीग नून का भी खुले, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का भी खुले, पार्टियां जो हैं वो बैन हो और एक जो है उनके लिए मुसीबत बने, अपने ही हाथों से बनाए हुए पत्थर के सनम, फिर वो भगवान बन जाएंगे और इन्हीं के खिलाफ फैसला देंगे। तो वो फैसला लेना नहीं चाहते ना, अब वो चाहते हैं कि ठीक है इलेक्शन कमीशन गैर फाल हो जाएगा, ये तमाम चीजें रुक जाएंगी, अगर कोई सेनेटर जो है वो उसकी सीट खाली हो जाती है तो इलेक्शन नहीं हो पाएगा, कौमी असेंबली का कोई रुकन आगे पीछे हो जाता है तो वो इलेक्शन नहीं हो पाएगा, अगर आप डिप्टी स्पीकर हटा देंगे तो फिर उसका भी इलेक्शन नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, आप इलेक्शन जो है वो नहीं हो पाएंगे। अब इसके लिए फैसला करेंगे जब सियासी पार्टियां मुत्तफिक होंगी 18वीं। आसिफ शाह, अब यहाँ पर बहुत सारी चीजें जो है वो सामने आ रही हैं आहिस्ता आहिस्ता, जो प्रे की गई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, जो अदालत से इस्तदा की गई है, वो इस्तदा क्या है, क्या उस इस्तदा के अंदर ये कहा गया है कि अगर तकरारी नहीं होती तो इस केस को असरे नौ ना सुना जाए, बल्कि जिस स्टेज के ऊपर इस केस की समाअत खत्म हुई है इसे वहीं से सुना जाए, या फिर सिर्फ इतनी इस्तदा की गई है कि इलेक्शन कमीशन का तकरार फौरन किया जाए? देखें राय साहब, अब उनके मुस्लिम लीग नून ने जो है वो प्रे की है, एक तो ये है कि जिस तरह आपने आर्मी चीफ वाले मामले में जो है थोड़ा सा लचक का मुजाहरा किया कि 6 माह की तोसी दी है, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मामले में भी तोसी दे दी जाए, और जब तक चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तयन नहीं होता तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर कम अज कम तैनात रहे ताकि जो है इलेक्शन कमीशन चलता रहे, लेकिन अदालत ने जो फैसला देना है वो देना है कानून और आइन के मुताबिक। चीफ साहब जो है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो रिटायर हो जाएंगे, उसके बाद अदालत ने पहले भी जब ये केस आया था तो उन्होंने ये स्पीकर और चेयरमैन सेनेट को भेजा था कि आप कुछ किरदार अदा करें और इस मामले को देखें, तो दोनों बैठे थे और फिर एक पार्लिमानी कमेटी बनाई गई थी डॉक्टर शीरी मजारी की सरबराई में, और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान जो है पीपल्स पार्टी उसके अरकान भी आए थे, तमाम बैठे थे सर जोड़ के, लेकिन वही डिलेइंग टैक्टिक्स थी और जो आप रैबर कमेटी गई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ये बताने के लिए खुदा के लिए जल्दी फैसला कर लो, डे टू डे बेसिस पे कर लो वरना इलेक्शन कमीशन गैर फाल हो जाएगा, तो ऐसा दिखाई देता है कि इनको पहले से पता था अपोजिशन को कि ये इलेक्शन कमीशन गैर फाल होगा और आज वो हो गया, क्योंकि अब इनका कहना है कि एक हफ्ता मजीद चलेगा ये। अब बहुत शुक्रिया आपका आसिफ शाह, तफसील से आगाह किया। हैदर जमान साहब, क्या कहते हैं आप मुस्लिम लीग नून की जो प्रे है कि एक्सटेंशन दे दी जाए इलेक्शन कमीशन को भी, और इसके साथ उन्होंने जो नेक्स्चर लगाया है, जो हवाला दिया गया है, क्योंकि अदालतों के नज़दीक हवाला जात काफ़ी ज़्यादा अहम होते हैं, तो हवाला दिया गया है आर्मी चीफ की तकरीरी का, क्या ये आपस में मेल खाते हैं, क्या जो रेफरेंस दिया गया है वो दुरुस्त है, या फिर उस रेफरेंस की इस केस के साथ कोई अहमियत नहीं है? और इस मामले में चीफ इलेक्शन कमीशन के और जो अपना ये रेफरेंस दे रहे हैं तो उसका ताल्लुक इसलिए नहीं है कि वो एक सेंसिटिव मामला था और मुल्की मामलात और बैरूनी जो मामलात उसमें इन्वॉल्व थे तो उस हवाले से, जबकि ये एक अपना चीफ इलेक्शन कमीशन का मामला, इस पे इनको पहले से विजिलेंट रहना चाहिए था। इसमें चूँकि डेट का एग्जैक्ट इनको पता होता है कि इस डेट को इन्होंने गैर फाल हो जाना है और उसके बाद इनकी जगह किस बंदे ने आना है, किस मेंबर को अपना लेके आना है, तो ये इनको पहले से मैनेज करके रखना चाहिए था। तो मैं समझता हूँ कि उस प्रेसिडेंट का जो कि इसमें पेश की गई है कि उनको एक्सटेंशन दी गई है तो इनको भी मतलब एक्सटेंड कर दिया जाएगा, तो लॉ ऑफ नेसेसिटी एक अपना हमारे यहाँ पे 70 साल से होता था जी इस लॉ ऑफ नेसेसिटी को, और वो काफी हद तक खत्म कर दिया गया था, लेकिन पिछले जो अपना नेसेसिटी के तहत दोबारा लॉ जो 6 माह की एक्सटेंशन दी गई थी, 6 माह की जो एक्सटेंशन दी गई है तो वो मैं समझता हूँ कि अपना ठीक है, लेकिन ये यहाँ पे वो जो प्रेसिडेंट ना काम इनके नहीं आएगी। खैर ये चीज़
मैं आपसे इस हवाले से इत्तफाक नहीं करूंगा, मुल्की सालमियत का मामला था, बैरूनी खतरात मौजूद थे, खदशात मौजूद थे। एग्री करता हूं कि आर्मी चीफ की इस हवाले से जो है एक्सटेंशन दी गई, लेकिन यहां पर भी मामला उससे कुछ कम नौइयत का नहीं है। यहां पर मामला चल रहे हैं फॉरन फंडिंग के, इल्जाम लगाए गए हैं, अदालत ये इस हवाले से साबित कर सकती है या फिर इलेक्शन कमीशन जो इस केस को सुन रहा है वो इस हवाले से कोई अपनी वर्डिक दे सकता है, लेकिन इल्जाम ये लगाए जा रहे हैं कि गैर मुल्क की फंडिंग हुई है। कभी इसराइल की बात की जाती है, कभी भारत की बात की जाती है, कभी बतौर रियासत ये बात की जाती है कि पाकिस्तान के अंदर गैर मुल्की फंडिंग की गई, तो ये फंडिंग किस तरह आई, ये भी मामला हसास नौइयत का मामला है। और अगर इस मामले की समाअत के अंदर ताखीर होती है तो मैं समझता हूँ कि अगर आप इंसाफ के अंदर ताखीर करते हैं तो ये नाइंसाफी के मुताबिक मुतरादिफ है, क्योंकि जुरिसप्रूडेंस जो जाब्ता इंसाफ है उसके अंदर ये साफ साफ बता दिया गया है कि इंसाफ में ताखीर होने का मतलब नाइंसाफी है, और हम अपनी अदालतों से नाइंसाफी की तवक्को नहीं रखते। मेरी नजदीक तो यह है कि चूंकि जो एनेक्सचर पेश किया गया है, जो हवाला दिया गया है आर्मी चीफ की तकरीर के हवाले से, वो जायज और जस्टिफाइड है। अब देखते हैं कि अदालतें हमसे बहुत ज्यादा कानून जानती हैं, समझती हैं, कानून की तशरीह करना जानती हैं, तो वो इस हवाले से बेहतर और साहिब फैसला करेंगे। एंड आई होप कि जो भी फैसला होगा मुल्क और कानून के मुताबिक होगा और इस मुल्क के बेहतरीन मफाद के अंदर होगा। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले, अगली कहानी इंसानी बाकियात से मुतालिक है। कराची के एक पार्क अनु भाई पार्क से इंसानी बाकियात मिली हैं। ये बाकियात किन लोगों की हैं? क्या इन लोगों को जिंदा दरगोर किया गया है? क्या इन लोगों को कत्ल करने के बाद यहां दफना दिया गया है, या फिर ये अस्पताल का फुजला है? जो इब्तदाई रिपोर्ट कराची गवर्नमेंट की जानिब से दी गई है, जो बताया गया है वो ये है कि मुमकिन तौर के ऊपर ये अस्पताल का फुजला हो सकता है, लेकिन ये तमाम तर स्पेकुलेशन हैं। हालात क्या हैं वहां पर, किस तरह कार्रवाई की जा रही है कराची के अंदर, किन खतूत के ऊपर तहकीकात की जा रही है, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नदीम शहजाद मौजूद हैं, उनसे तफसील जान लेते हैं। नदीम शहजाद, बाकियात के हवाले से हम बात कर रहे थे, जो बाकियात मिली हैं किन लाइंस के ऊपर इन्वेस्टिगेशंस की जा रही हैं, कौन कौन सी एजेंसियां मुतहरक हैं, अभी तक हुकूमत का क्या मौकफ आया है, बल्दिया कराची इस हवाले से क्या कहती है, हुकूमत सिंध का मौकफ क्या है, कुछ तफसील के साथ आगाह कीजिए हमें। जी, इस हवाले से आज कराची के अंदर एक अलमनाक वाक्य जिसमें अनू भाई पार्क जो कि एमकेएम का एक गढ़ रहा है नाजमाबाद का इलाका, वहां से ये इंसानी फुजला और हड्डियों की जो बरामद हुई है खुदाई के दौरान ग्रीनलैंड के, इस हवाले से एक तश्वीशनाक सूरत इख्तियार कर गए। इस पर जिस मौकफ लिया गया है उसके करीब ही चूंकि एक सबक एमकेएम के सूबाई मिनिस्टर है, उनका मशहूर मारूफ हॉस्पिटल है जिसके करीब से ये हड्डियां बरामद हुई है, और उनकी जन से भी कहना था कि ये हॉस्पिटल का फुजला कौन साहब है, तफ्तीशी एमकेएम के कौन साहब है जिनका अस्पताल है यहाँ? साबका मिनिस्टर थे जी डॉक्टर मोहम्मद अली शाह, जिनका हॉस्पिटल है एओ क्लिनिक है। ये वो स्पोर्ट्स के भी मिनिस्टर रहे हैं, उनके साहबजादे आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हैं, ये वही हैं? जी वही हैं, इनके वही साहबजादे जिन्होंने बदतमीजी भी की थी, और एक इनके दूसरे साहबजादे वो हॉकी फेडरेशन के भी यहाँ सदर हैं और दिगर एक्टिविटीज में भी हैं। ये मोहम्मद अली शाह के दौर में ये एमकेएम का एक मरकज भी रहा है, क्योंकि वो मिनिस्टर थे तो उनके साथ पूरे पूरे एक इस तरीके के तरतीब चलती थी और एमकेएम का पूरा एक निजाम था। अनु भाई पार्क के अंदर अगर तारीख देखी जाए तो यहाँ पर कई ऐसे वाकयात भी गुजरे जिनके अंदर टारगेट की किलिंग की गई, वैसे किस्म के वाकयात रहे। अब ये फुजला मिलना एक सवालिया निशान बनता जा रहा है कि ये एक दहशतगर्दी की कोई ऐसी वारदातें जो उन में या जो लोग नाह खून बहाए कराची के अंदर उनमें से तो कहीं ऐसा नहीं। इस हवाले से तफ्तीश करने वाले जो इदारे हैं उन्होंने भी इन हड्डियों के तमाम फॉरेंसिक कराने की जो बारे में कहा है कि ये तमाम हड्डियों का चेकअप किया जाएगा, किन लोगों के ये फुजला था, तो किस दौर में ये यहाँ दफनाया गया। ये एक बहुत बड़ी तश्वीशनाक सूरत हाल है जो कराची के अंदर इस वक्त एक पूरी लहर चल गई है कि वो इंसानी अज़ा का मिलना और इतनी बड़ी तादाद में मिलना और वो हड्डियां सामने आना, पूरी पूरी हड्डियां हैं। इस हवाले से तहकीके के अगर हॉस्पिटल का फुजला भी है तो इसमें ये पूरी पूरी टांग की हड्डियां या पूरे पूरे इस तरीके के जो अज़ा हैं इंसानी अज़ा इस तरीके से दफना दिए गए हैं, ये कब्रिस्तानों में क्यों नहीं दफनाए गए, एक पार्क की और एक आम जगह पर दफनाए गए। और वो पार्क जो कि बदनाम जमाना रहा है साबका दौर के अंदर, ये वो इलाके हैं जो कि तमाम एमकेएम लंदन के गढ़ थे, मरकज थे, इन इलाकों में नो गो एरिया थे, या किसी और का यहाँ दाखिला भी हुआ करता था। इस हवाले से अब इसकी तमाम तर जो तफ्तीश है तहकीकें वो की जा रही है, लेकिन इस पर हॉस्पिटल की जानब से तस्दीक ये की जा रही है कि नहीं ये हॉस्पिटल का फुजला है, क्योंकि इस वक्त उनकी जानब से तो ये तस्दीक हमने आ रही है। लेकिन तफ्तीश के तफ्तीशी इदारे और वो तमाम तर जो फुजला मिला है इस पर मजीद इसकी खुदाई भी की जा रही है कि ये तमाम तर इस एरिए की खुदाई की जाए कि ये तो एक हिस्से का जब ग्रीनलैंड बस के हवाले से यहाँ जो खुदाई की गई तो ये तमाम
तमाम तर जो आजा इंसानी आजा मिले हैं, अब इससे मजीद खुदाई करने का भी वो बताया जा रहा है। हमें राय की खबर है कि इस हवाले से देखा जाएगा कि और इसकी जब फॉरेंसिक के बाद जो रिपोर्ट आएगी कि ये किन लोगों की ये हड्डियां थी, कि किन से इनका डीएनए किया जाएगा, वो तमाम तर टेस्ट किए जाएंगे जो कि एक दौर जदीद के अंदर इस वक्त एक इंसान की इंसानी आजा के जरिए किए जाते हैं। तो इसके बाद ही वो तमाम तर रिपोर्ट्स और तफ्तीश का इदारे के जो इसका दायरेकार कितना वसी करते हैं, इसके अंदर हॉस्पिटल की इंतजामिया को भी क्या जेरे तफ्तीश लाया जाएगा, या उन लोगों को जो इसके मुतालिक है इसकी वाबस्तगी जिस भी तरीके से इससे जाहिर की जानू भाई पार्क के अंदर ये किस दौर के अंदर ये जो है हड्डियां जो दफनाई गई हैं कितनी पुरानी है, ये वो तमाम तर चीजें जो हमारी डॉक्टर से जब बात हुई तो उनकी जानब से ये कहना था कि इसे देखा जाएगा इन हड्डियों की तमाम तर रिपोर्ट्स को और मामला को कि किस हद तक ये मामला है और इसकी हकीकत क्या है और इसमें किसी किस्म का कोई दहशतगर्दी का अनासर है, किसी किस्म की कोई। बहुत बहुत शुक्रिया नदीम शहजादा आपका, आपने हमें आगाह किया। कराची के अंदर इंसानी बाकियात मिली हैं, क्या ये अस्पताल का फुजला है, किसी लोगों को मारने के बाद दफन किया गया है या जिंदा दरगोर किया गया है, आइंदा आने वाले दिनों के अंदर ये हकीकत वाजे हो जाएगी। लेकिन किसी को भी इस हवाले से बेल आउट नहीं करना चाहिए। ये तीनों एस्पेक्ट्स तो फौरी तौर के ऊपर सामने आए हैं कि इन तीनों एस्पेक्ट्स में से कोई हो सकता है, लेकिन इसके अलावा भी दीगर खतूत के ऊपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। मेरा ख्याल है कि ये मामला ऐसा नहीं है कि इसे सिर्फ पुलिस के ऊपर छोड़ दिया जाए, इस हवाले से पाकिस्तान के दीगर अहम अदारों को भी काम करने की जरूरत है ताकि मालूम हो सके कि इंसानी बाकियात की इतनी बड़ी तादाद के अंदर मिलना कराची से शहर से कोई मामूली बात नहीं है। कराची जो इंसानी टारगेट किलिंग के हवाले से मशहूर रहा और जिस इलाके के अंदर ये तमाम तर बाकियात मिली हैं वो इलाका बदनाम जमाना भी है, एमक्यूएम का गढ़ भी रहा है, एमक्यूएम लंदन के लोग यहां पर बरसरे इक्तदार भी रहे हैं और इस पार्क को अपने हवाले से इस्तेमाल भी करते रहे हैं और करीब ही एक अस्पताल भी बताया जाता है। क्या ये उस अस्पताल का फुजला है, आने वाले दिनों के अंदर वाजे हो जाएगा। हम कोशिश करेंगे कि डॉक्टरों की भी महाराना आरा ले लें ताकि हमें मालूम हो सके कि इंसानी फुजला कहां पर फेंका जाता है, क्या इसी तरह पार्क्स के अंदर दफना दिया जाता है या फिर उसके लिए कोई पैरामीटर्स एसओपीज बनाए गए हैं। हमारे साथ हैदर जमान भी मौजूद है, माहिर कानून है, कानून इस हवाले से क्या कहता है, इंसानी बाकियात हो या अस्पताल का फुजला हो उसको किस तरह ठिकाने लगाया जाता है, कानून इस हवाले से क्या एलैबोरेशन करता है, लॉ की ये उनसे जान लेते हैं। जी हैदर जमान, ये जो अपना हड्डियां कराची में मिली हैं और इस मकदार में मिली हैं कि इंसानी अकल धांग रह गई, और ये जो आपने कहा कि सारे मुजालिम डेफिनेटली एमक्यूएम के दौर में बहुत ज़्यादा हुए थे और ये वहीं के हैं, और ये जो बात चल रही है कि जी फुजला है ये हॉस्पिटल का, उस हवाले से मैं इतफाक़ इसलिए नहीं करता कि बींग ए स्टूडेंट ऑफ लॉ के अपना ये एमएस की जिम्मेदारी होती है और उसकी ज़िम्मेदारी में शामिल है कि जो भी कोई अननोन लाश मिले डेफिनेटली किसी ना किसी उसी की अपना ये हड्डियाँ होंगी, तो उसकी बाबत एक एफआईआर मुतलका थाने में एक कंप्लेंट फाइल होगी और उस कंप्लेंट फाइल होने के बाद जहाँ भी उन्होंने उसको दफन करना है किसी भी कब्रिस्तान में या जिस जगह पे भी बाकायदा उसका एक रिकॉर्ड होगा, तो और फिर उन कब्रों के ऊपर नंबर भी लगे होते हैं, रिकॉर्ड होगा, आने वाले दिनों आने वाले दिनों में मिल जाए तो उनको वर्षा को बताया जा सके जैसे वर्षा यहां पर दफनाया गया, ये मतलब आपकी डेड बॉडी का बाकियात यहां पे दफन है, तो उस हवाले से ये जिम्मेदारी है उस इलाका के एसएचओ की, और उस इलाके का एसएचओ भी इसमें उतना ही फिर जिम्मेदार होता है कि उसने बाकायदा इसका रिकॉर्ड रखना होता है। तो इस हवाले से मैं इतफाक नहीं करता कि ये अच्छा, एक पहलू तो ये हो गया हज़रत ज़मान साहब, दूसरा इंसानी लाशें जो हैं वो उनको यहां पर दफन किया होगा जो डेड बॉडीज आती हैं, दूसरा एक पहलू जो ये बताया जाता है कि कुछ अज़ा को काट दिया जाता है और अमूमी तौर के ऊपर देखा यह गया है कि अगर किसी शख्स का कोई अज़ा काट दिया जाए तो लवाहिकीन उस अज़ा को वसूल नहीं करते, अमूमी तौर के ऊपर बहुत कम वाकयात होते हैं कि वो कहते हैं कि जी हमारे अज़ा को हमें दे दिया जाए, हम इसे दफनाते हैं, और एक एस्पेक्ट ये है कि लोग कहते हैं कि चलिए जी जान बच गई उस अज़ा का, आप हमें क्या करना है, आप अस्पताल वाले जाने और उसे देखें, और अमूमी तौर के ऊपर वो मेडिकल कॉलेजेस को भिजवा दिया जाता है, वहां पर इनका हड्डियों के ऊपर रिसर्च की जाती है, बच्चों को पढ़ाया जाता है, लेकिन दूसरा पहलू यह भी है कि इन हड्डियों को उन अज़ा को दफन भी कर दिया जाता है, उसके लिए प्रोसीजर क्या है, क्या उन अज़ा के लिए भी वही प्रोसेस है जो आपने बताया, जो भी आपने इंसानी हवाले से इंसान के जिस्म के हवाले से इनके अज़ा के हवाले से कोई भी पार्ट दफन होगा तो उसका रिकॉर्ड डेफिनेटली हॉस्पिटल के रिकॉर्ड में मौजूद होगा। अच्छा,
ठीक है जी, कानून इस हद तक सख्त है कि अगर किसी शख्स की उंगली भी कटेगी तो उसका रिकॉर्ड मौजूद होगा कि ये बंदा इस डे को यहाँ पे एडमिट हुआ था, उसको ऑपरेट किया गया, ये पार्ट उसका उतार दिया गया और वो मतलब कहाँ रखा गया या क्या किया गया या जाया कर दिया गया या उसे रिसर्च के लिए भिजवाया, रिसर्च के लिए, वो बकायदा उसका रिकॉर्ड होगा। तो इनका रिकॉर्ड अगर हॉस्पिटल में मौजूद है तो फिर तो मतलब हम सोच सकते हैं कि ये मतलब रिकॉर्ड फुजला इन्हीं का है, अदरवाइज ये जो मुजालम हुए वहाँ पे और जो मतलब अपना कत्लेआम हुआ था, लोग गायब हो गए थे, एक ह्यूज अपना जो इनकी तादाद थी, तो ये वही सारा MQM का एक मुझे कड़ी नज़र आती है। इसके अलावा मेरी नज़र कहीं नहीं जाती है और इसकी ज़िम्मेदारी ये चूंकि अपना एक वकूआ सामने आया है तो ये अगर कोई मुद्दई नहीं भी बनता तो इलाका SHO अपने किसी तफ्तीशी को कंप्लेनर बनाएगा और उस पर ये मतलब एक FIR दर्ज होगी। अच्छा, कानून का जो फ्रेंसिक एक बकायदा साइंस की हैसियत इख्तियार कर गई है और फ्रेंसिक के तहत क्या ये मालूम हो सकता है कि ये कब इन लोगों को दफनाया गया, इनकी मौत कब हुई, क्या इस हवाले से साइंस इतनी तरक्की कर गई है कि मालूम हो सके? इस हवाले से डेफिनेटली मतलब साइंस उस हद तक पहुंच चुकी है कि ये पता चल जाता है कि ये लाश कब की है, ये हड्डी कब की है, उस पर बकायदा रिसर्च वो एग्जैक्ट मंथ तक भी पहुँच जाते हैं। तो रही बात ये कि अब शनाख्त कैसे होगी कि कौन सा पीस किस का है और किस का नहीं है या कोई इसमें DNA है, DNA तो DNA भी मतलब उस सूरत में कि अगर पीछे कोई कंप्लेनेंट उसका मौजूद है, क्योंकि DNA सैंपल चाहिए आपको उसका, मैच करने उसका मैच के लिए सैंपल चाहिए, तो यहाँ पे वो भी मुझे समझ नहीं आ रही कि किसके साथ ये मैच करेंगे, क्योंकि ये वो लॉकिन या वो ये तो हैदर साहब दूसरा स्टेज आ जाएगी ना, पहली स्टेज तो ये है कि ये मालूम किया जाए कि ये हड्डियां कब की हैं, क्या तमाम तर हड्डियां जो हैं वो एक ही वक्त की हैं या मुख्तलिफ अदवार की हैं या इसके अंदर सालों का फर्क है, ये बात बिल्कुल सामने आएगी ये टेस्ट के बाद, बाकायदा ये बात आ जाएगी कौन सी हड्डी कितने अरसे बाद यहाँ पे दफन की गई और उससे ये कड़ी ये बात भी क्लियर होती जाएगी कि उस दौर में कौन कौन से वहाँ पे लोग थे और किन किन की ये मतलब एक्टिविटी है, तो बहुत सारे चेहरे इसमें सामने आएंगे। तो मतलब दुआ गो हैं कि इसकी बाकायदा अच्छी तरह जांच पड़ताल की जाए और इस पे कोई ईमानदार शख्स जो है वो इसकी इंक्वायरी पे मतलब लगाया जाए और वो इस पहलू को उजागर करे और सामने लाए बगैर किसी डर खौफ के। वो दौर गया MQM का जिसमें कोई डर खौफ था, अब वो दौर नहीं है और बड़े हालात मतलब पहले की नस्बत बेहतर हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी मतलब अगर कोई ऐसा इशू नज़र आता है तो वो मतलब अपना नहीं होना चाहिए और इस पे बकायदा इंक्वायरी करके तो जो भी मामला हो सामने लाने चाहिए। जी, वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जुर्म की कुछ मजीद कहानियाँ हमारे पास मौजूद हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले आपको बताया था कि बात करेंगे कुछ बेजाबतगियों की। तब्दीली सरकार जब इकतदार के अंदर आई तो उनका कहना ये था कि मेरिट का बोल बाला होगा, माजी के अंदर होने वाले घपलों को बेनकाब किया जाएगा और शायद वो सिलसिला चल निकला है। 2015 के अंदर GAPCO जो कि एक बिजली फराहम करने वाला इदारा है गुजरांवाला और उसके नवाह के अंदर ये बिजली को सप्लाई करते हैं, इस अदारे के अंदर बेजाबतगियों के सबूत सामने आए हैं। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर शफकत गुराया मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं, उनसे जानते हैं कि किसने घपले किए और क्या कोई सबूत सामने आ सके हैं या इल्जाम और सिर्फ इल्जाम है। जी शफकत गुराया, 2015 में होने वाली बत्तियों में बेजाबतियां करने वाले अफसरान को नोटिस जारी कर दिए हैं, जिसके मुताबिक FIA GAPCO ने 2015 में बरती होने वाली बत्तियों के मुकम्मल तफसीलात भी तलब कर ली हैं और तालीमी काबिलियत, तहरीरी टेस्ट और TRO से मुतल्लक तमाम रिकॉर्ड भी तलब कर लिया है। FIA काम का कहना है कि बत्तियों में लीगियों को भी नवाजे जाने का भी इंकशाफ हुआ है और बत्तियों में बेजाबतियां करने वाले जुम्मेदारान के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। जी बिल्कुल। तो 2015 के अंदर वजीर कौन थे बिजली व पानी के, किन्होंने ये बेजाबतगियां की हैं, क्या उन वजीर का नाम भी इस हवाले से आ रहा है या ये GAPCO के किसी अफसर का कारनामा है? जी अभी तक तो जरा ये बताते हैं कि जो लीगी रहनुमा लोकल थे उनका दायराकार वसी किया जा रहा है, उस वक्त आबद शेर अली जो थे वो पानी और बिजली के मिनिस्टर थे। जी बहुत बहुत शुक्रिया शफकत दुराया आपका। हैदर जमान साहब, अगर ये बेजाबतगियां साबित हो जाती हैं तो नौकरियों से तो ये लोग जाएंगे ही, लेकिन क्या वो तनख्वाहें जो ये लोग वसूल कर चुके हैं, जो कौमी खजाने को नुकसान पहुंचा चुके हैं, वो रुकूम भी वापस ली जाएंगी? कानून इस हवाले से क्या कहता है? देखिए जी, कानून तो इस हवाले से
बहुत क्लियर है कि अगर कोई इलीगली अनलॉफुली किसी भी चीज़ को अचीव करता है तो वो उसको वापस करनी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे जो बेज़ाबतियाँ और ये मामला है तो इसके पीछे जिन लोगों के हाथ हैं उनको भी इसकी सज़ा मिलनी चाहिए, और सज़ा मिलेगी भी अगर उसके अपना खिलाफ किसी ने भी कोई कंप्लेंट की। और अगर ये गैप को ये साबित कर देता है कि बेजाब्तगियां हुई हैं, इन लोगों को नौकरियों से बर्तरफ कर दिया जाता है, तो फिर ये स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है या कोई शख्स इस हवाले से दरख्वास्त देगा कि जी इन लोगों से तनख्वाहें वापस ली जाएं? देखिए जी, ये स्टेट की जिम्मेदारी है कि जो भी उनसे कोई पेमेंट लेके जाता है वो स्टेट ही उनसे वापस लेगी। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। अगली कहानी का ताल्लुक एक हवाजादी के साथ है। उस हवाजादी को तशद्दुद का निशाने बनाने वाला कोई और नहीं, उसका अपना शौहर है। उसके अपने शौहर ने अपनी बीवी को तशद्दुद का निशाना बनाया, उसके बाल काट दिए, उसके सर के ऊपर कोई एक बाल भी नहीं रहने दिया, और उस खातून ने अपनी जान बचाने के लिए दारुल अमान के अंदर पनाह ली। उस खातून के ऊपर तशद्दुद क्यों किया गया? क्या मामला था ऐसा कि उसके शौहर ने अपनी बीवी के ऊपर इस तरह बहीमाना तशद्दुद किया? हमारे साथ हमारे रिपोर्टर समीउल्लाह मौजूद हैं पाकपतन से, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। जी समीउल्लाह। जी रह सर, बहुत शुक्रिया आपका। ये अफसोसनाक वाकया पाकपतन के गांव सिद्धू हैदर मलकाना में पेश आया, जिसमें बताया जा रहा है कि मुतासरा खतून सजदा बीबी के देवर ने ऐसी ज्यादती की कोशिश की जिसकी बुनियाद पर इस खतून के साथ ये सब कुछ हुआ। और इसमें ये भी बताया जा रहा है कि इस बात को इस खातून ने जब अपने शौहर तक पहुंचाने की कोशिश की तो शौहर ने अपने भाई को डांटने या मामला अपने वालदा वालदेन तक ले जाने की बजाय बगैर किसी तहकीक के ही भाई की तो कसमें देनी शुरू कर दी, जबकि अपने बीवी पर तशद्दुद शुरू कर दिया और उसको घर से निकाल दिया। क्योंकि 5 बच्चों की माँ बताई जा रही है और इसकी एज जो है वो 36 साल के करीब बताई जा रही है। ऐसे हालात में इस खातून ने जब अपने वालदेन के घर जाने की कोशिश की तो इसे वहां भी ना जाने दिया गया और रास्ते से ही अगवा कर लिया गया और वापस लाकर एक कमरे में बंद कर दिया, जिसके बाद अब इसका सर मोड़ दिया और मजीद तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा था कि यानी शायद इनकी शिकायत पर पुलिस भी मौके पर पहुंच गई और खातून को बाजियाब करवाने के बाद दारुल अमान भिजवा दिया है, जबकि इसका शौहर जो था वो फरार होने में कामयाब हो गया है। इस हवाले से हमने जब बीके पाकपतन से बात की तो उनका कहना था कि मुलजमान जहां मर्जी भाग लें, बहुत बहुत शुक्रिया समीउल्लाह आपका। पुलिस हसब सबक यही बयान दे रही है कि मुल्ज़िम कहीं पर भी भाग जाए उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हैदर जमान साहब, तशद्दुद किया गया, ह्यूमिलेशन की गई, तजलील की गई इस खातून की, जुर्म क्या बनता है, क्या सजा हो पाएगी? और जुर्म इस खातून का ये है कि इस खातून ने अपने शौहर को ये शिकायत लगाने की कोशिश की थी कि उसका देवर उसे ज्यादती की कोशिश कर रहा है, उसे तंग कर रहा है, सेक्सुअल हरास कर रहा है। क्या ये जुर्म इतना बड़ा है कि इसके ऊपर उस खातून के साथ इस किस्म का तजलील आमेज सलूक किया जाए? ये बहुत बड़ा इस शख्स ने जुर्म किया है, और इस तरह हमारे यहाँ ख़वातीन की तजलील करना, ख़ास तौर पे जो देही इलाके हैं वहाँ पे तो मैं समझ रहा मामूल बना हुआ है, चौधराहट उनके जहन में बसी हुई है। ये बाल काट देना, इसको अगवा कर लेना, इसको हिप्से बेजा में रखना, ये तमाम सेक्शन इस पे मतलब अपना अटैक करते हैं। अब देखते ये हैं कि इन्होंने जो कंप्लेंट की है उसके मुताबिक इन्होंने क्या क्या उसमें मेंशन किया और उसके मुताबिक इस पे दफात मेंशन की जाएंगी, तो उसके मुताबिक ही इसके केस का ट्रायल होगा और उसके मुताबिक अगर ये अपनी एविडेंस में प्रूव कर पाती हैं सारा कुछ, देन उसको कोई भी ऐसा बंदा नहीं जो उसको इस सज़ा से रोक पाए। काश के इसका शौहर इस बात को इन्वेस्टिगेट कर लेता, उस खातून से पूछता कि आखिर उसके पास क्या सबूत है, क्योंकि ख्वातीन अमूमन ऐसे इल्ज़ामात हवा के अंदर नहीं लगाती, कुछ ना कुछ हुआ होगा जिसकी बुनियाद के ऊपर उसने अपने शौहर से ये शिकायत की है। और अगर ये खातून झूठ बोलती थी तो उसका बेहतरीन हल कतः ताल्लुक हुआ करता है, ये अलहदगी सेपरेशन कर सकते हैं, लेकिन किसी खातून को इल्ज़ाम झूठा है या सच्चा है ऐसी सूरत के अंदर तशद्दुद का निशाना बनाया जाना, उसकी इस तरह तस्लील करना कि उसके बाल काट दिए जाएँ, किसी तौर के ऊपर ना इखलाकी तौर के ऊपर, ना मजहबी तौर के ऊपर और ना ही कानूनी तौर के ऊपर मुनासिब और जायज है। आई होप के इस हवाले से पुलिस अपना किरदार जरूर अदा करेगी। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हसनैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।